हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है किशोर कुमार और आप देख रहे हैं ER ग्रेट यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा पूरी तरह से रिपेयर करना इस इमरजेंसी लाइट को, और मैं इसके सारे प्रॉब्लम्स को बताऊंगा सॉल्व करने। तो दोस्तों, आपका समय गंवाते हुए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो दोस्तों, चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके नट को मैं खोल लेता हूँ। उसके बाद से इसके नट खोलने के बाद मैं बताऊँगा आप लोगों को इसके सारे कंपोनेंट्स के बारे में। तो आप लोगों को पता होगा क्या किसका नाम है। मैं इस चैनल में दोस्तों, अगर इस चैनल के बारे में आप नए हैं तो अभी इस चैनल के बारे में मैं बता दूं कि मैं इसमें इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के डिवाइसेस का रिपेयरिंग करना या तो फिर कुछ अपने से मैं न्यू डिस्कवर करता हूं। ठीक है, तो यहाँ पे आप ये इसका प्रॉब्लम जो है दोस्तों कुछ इस तरह से है। बैटरी का तो सोल्डरिंग वोल्डरिंग सब टूट गया है। इसका तो उतना बड़ा है नहीं, इसमें कुछ सर्किट है नहीं उतना बड़ा। ठीक है, तो मैं आप लोगों को रिपेयर करना बताता हूँ। सबसे पहले मैं देखता हूँ कि अब बैटरी का इसका तो दो बैटरी का पहले वायर मैं सोल्डर कर लेता हूँ। इसमें बैटरी इसमें चार्ज है या नहीं है पता नहीं। चलिए, ये हो गया है ना। प्लस इधर वाला है प्लस, तो प्लस मैं ग्रीन वाले वायर को मैं यहाँ पे सोल्डर कर लेता हूँ। इसका बैटरी को अच्छे से सोल्डर कर लिया हूँ। और यहाँ पे दोस्तों इसका जो कनेक्शन है, इसका वायरिंग कुछ इस तरह से होगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए, इस सर्किट में आप अगर देख रहे होंगे, हाँ ठीक है, इस सर्किट में यहाँ पे चार्ज देते हैं। ठीक है, तो चार्ज एक इधर से पॉजिटिव वायर ये वाला है और ये नेगेटिव वायर है। ठीक है, तो इसके नेगेटिव वायर में से यहाँ पे आप इधर देखेंगे तो इसका नेगेटिव वायर लेड में से एक लगा हुआ है, और एक पॉजिटिव वायर में यहाँ पे एक लगा हुआ है रजिस्टर। ठीक है, और इस पॉजिटिव वायर को यहाँ पे अगर देंगे, ठीक है, यहाँ पे इस पॉजिटिव वायर में से यहाँ पे देंगे तो ये लाइट भी जलेगी। जब यहाँ पे लाइट जलेगी तो लेड लेड जलेगी। ठीक है, LED यहाँ पे जलेगी। ठीक है, तो मतलब ये LED का इधर काम हो गया। और इसमें से नेगेटिव वायर एक चल गया मेरा लेड में, और नेगेटिव वायर एक लेड में चल गया, और एक वायर नेगेटिव हम एक बैटरी वाले को दे देंगे। तो इसे मैं सोल्डर कर लेता हूँ एक नेगेटिव वायर को। तो बैटरी का नेगेटिव वायर मेरा ये ब्लू वायर है। ठीक है, और ग्रीन वायर मेरा पॉजिटिव है। तो इस नेगेटिव वायर को मैं यहाँ पे सोल्डर कर देता हूँ अच्छे से। तो दोस्तों, ये जो है नेगेटिव वायर यहाँ पे मैं सोल्डर कर दिया हूँ। उसके बाद से हाँ चलिए ठीक है, ये नेगेटिव वायर मैं यहाँ पे सोल्डर कर दिया हूँ। और पॉजिटिव वायर कहाँ पे जाएगा, तो इसका पॉजिटिव वायर भी यहाँ पे सोल्डर कर देता हूँ। उसके तो इसका पॉजिटिव वायर दोस्तों यहाँ पे मैं इसका जो ये वाला वायर है यहाँ पे सोल्डर कर दिया हूँ एक डायोड का, और रजिस्टर वाला यहाँ पे मैं सोल्डर कर दिया हूँ पॉजिटिव से। उसके बाद से यहाँ पे दोस्तों, अगर इस बैटरी का पॉजिटिव वायर हम लोग यहाँ पे देते हैं, ठीक है, तो इस इंडिकेटर में भी जलेगा। ठीक है, जैसे देखिए यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, देखिए ये इंडिकेटर भी चल रही है लाइट LED। तो मतलब इसका मतलब डायोड का काम यही है दोस्तों कि रिवर्स या फॉरवर्ड बायस में है। करंट इधर से जाएगा लेकिन इधर से वापस नहीं आएगा। मतलब हमें केवल इधर लेट के लिए चाहिए, तो केवल यहाँ पे देता हूँ मैं। ठीक है, अगर यहाँ पे दे देंगे तो लेट केवल यहाँ पे लेट जलेगी। ठीक है, ये वाला। ठीक है, लेकिन इंडिकेटर नहीं जलेगी, क्योंकि यहाँ पे जब चार्ज लगाएंगे तभी केवल यहाँ पे लाइट करंट यहाँ पे आएगा। ठीक है, और ये बैटरी वाला यहाँ पे इधर तो रिवर्स तो आएगा नहीं बैक, जबकि ये जो करंट यहाँ पे जो ये वाला पॉजिटिव बैटरी का पॉजिटिव वाला वायर यहाँ पे अगर हम जोड़ते हैं तो केवल इधर ही काम करेगा। ठीक है, करंट जो इधर ही जाएगा, बट कि डायोड इसीलिए यहाँ पे लगाया गया है। तो मैं इस पॉजिटिव वायर को यहाँ पे सोल्डर कर देता हूँ। उसके बाद से देखिए यार, अगर हम सोल्डर कर देते हैं तो देखिए इस प्रकार से इधर लाइट जल रही है। ठीक है, बैटरी चार्ज नहीं है दोस्तों। ठीक है, अगर चार्ज लगाएंगे आप तो यह काम करेगा। देखिए, तो मैं इसे यहाँ पे सोल्डर कर देता हूँ दोस्तों। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, और पसंद आया तो अभी कभी इस वीडियो को लाइक करें। एंड आपके मन में कोई क्वेश्चन है इस वीडियो के बारे में तो कमेंट करें, मैं उसका आंसर दूंगा ज़रूर। और अगर आप मेरे चैनल नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, एंड सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।